हेलो राम साहब। आज बरसात आता है देखो। रीला देख वाला आ गया। घर के भी लोग ये टाइम ये दो दिन है ये बटिन क्या देखो बड़ा मजा आएगा कि नहीं बरसात आता है। अब कहीं काम करें। बारिश का मौसम तो नहीं है बस तुम चलो अपन भी इंस्टाग्राम पे स्टार्ट कर दिया।